हेलो दोस्तों, तो डॉक्टर आ जाता है कमरा में। तभी उसको पता नहीं था कि उसके साथ क्या होने वाला है। ये जानकर आपको होश उड़ जाएंगे। यहाँ पर उसको अंदाजा नहीं था कि मेरे साथ क्या होने वाला है। यहाँ भूत बेड पे लेटा हुआ था और डॉक्टर उसको दवाई लिख रहा था, उसे जांच कर रहा था। भूत को भी अंदाजा नहीं था कि मेरे बगल में कौन बैठा है। लगता है किसी दोस्त या मित्र ने उसके साथ बहुत बड़ा प्रंक कर दिया। अब पता नहीं आगे क्या होने वाला है। डॉक्टर की जान भी जा सकती है। अगर इतना देख लिया हो तो थोड़ा सा आगे और देखना, क्योंकि इसका लास्ट में जो मजा आएगा ना, वो किसी के साथ भी हो सकता है। डॉक्टर तो इलाज कर रहा है उसका पेशेंट की तरह, पर उसको पता नहीं है कि ये क्या हुआ, इसके ये बेड पर कौन लेटा है। तभी वो धीरे धीरे यहाँ पर कोशिश करता है और धीरे धीरे मुड़ने की कोशिश करे। तभी डॉक्टर का रिएक्शन होगा, वो देखने लायक होगा। इतना खतरनाक, इतना मनोरंजन लायक होगा, क्या बताऊं। तुम ही देख लेना यहाँ पर। ओ भाई देख रहे हो भाई, डॉक्टर का क्या ही रिएक्शन है भाई, घबरा गया।